बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक के करम से और आप दोस्तों की दुआओं से हम भी खैरियत से हैं। मेरा नाम चांद अली, मेरे साथ परवेज़ भाई और शहरी भाई। लोकेशन की बात करने से पहले आप तमाम दोस्तों का बेहद शुक्रिया जो आप वीडियो को लाइक, शेयर और कॉमेंट्स करते हैं। और गोस्ट लॉकडाउन हॉरर हॉन्टेड ब्लॉग की एक और एपिसोड के साथ आप दोस्तों की खिदमत में हाज़िर हैं। और हमारे साथ हैं आज परवेज़ भाई। और जिस लोकेशन पर हमने अभी जाना है तो उस लोकेशन पर इनके साथ भी काफ़ी मामलात हुए हैं, क्योंकि जिस लोकेशन के बारे में इन्होंने हमें बताया है और फ़ोन करके बुलाया भी इन्होंने था हमें, रब्ता किया था उन्होंने हमसे, तो इनका ये बताना है कि जहाँ पर इस तरह के मामलात हैं उसके करीब ही इनकी वो ज़मीन है, सारी रकबा है इनका जहाँ पर ये अपना जो है वो ज़िम्मेदारा करते हैं, इनकी तो इनकी फसलें हैं वहाँ पे। तो इन्होंने बहुत से मामला देखे हैं और जो जो इनके साथ खुद के साथ भी एक बहुत ही जो है वो अजीबोगरीब हादसा हुआ है। तो कोशिश करते हैं कि हम इनसे इनकी ज़ुबानी जो है वो सारी बात सुने और ये हमें बताएं परवेज़ भाई के वहाँ पर इनके साथ क्या हुआ है। अच्छा परवेज़ भाई, तुसी जो सन दस रहे थे कि उस लोकेशन से तुसी गए हो, पहले तो ये दसो कि उत्थे तुसी पहले की मामला देखे है गए तो फिर। सर उत्थे मतलब के कमरे ने एक दो, ठीक है, तो उत्थे बंदा कोई आंदा जांदा नहीं है। साड़ी नाल ही जमीन है, फसल असी रात नूं पानी लगाउंदे आ, मैं एक रात पानी लगा रहा सी ते सर उत्थे बच्चे दे रोण दी आवाज़ आउंदी सी। सही है, मतलब बच्चे रो रहे ने, कदी अजीब किस्म दी आवाज़ां आ रही हैं। तो मैं उत्थे गया सर, मैं क्या भी देखिएगा की मसला की नहीं। ਤੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਸਰ ਉੱਥੇ ਗਿਆ ਤੇ ਉੱਥੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹਾਦਸਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਕਿਸੇ ਬਾਬੇ ਦਾ ਦੱਸ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਅਕਸਰ ਹੀ ਉੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਬਾਬੇ ਕਾਲੇ ਜਾਦੂ ਵਗੈਰਾ ਕਰਦੇ। ਜੀ ਸਰ, ਉੱਥੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਨਾ ਜਾਦੂ ਟੂਣਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਪੁਤਲੇ ਲਿਆ ਕੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਕਸਰ ਉੱਥੇ, ਮਤਲਬ ਚਿਰਾਗ ਜਲਾ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਰਾਤ ਨੂੰ, ਅਕਸਰ ਉੱਥੇ ਜਾਦੂ ਟੂਣੇ ਹੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। ਉੱਥੇ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਵੀ ਕੋਈ ਮਖਸੂਸ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈਗੀ ਉੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਕਰਦੇ ਆ? ਜੀ ਸਰ, ਕਮਰਾ ਹੈ ਜੀ, ਕਮਰਾ। ਲੇਕਿਨ ਉੱਥੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਆਮ ਲੋਕ ਬੰਦੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੇ ਹੈਗੇ, ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਨਾ ਉੱਥੇ ਉਹੀ ਜਿਹੜਾ ਜਾਦੂ ਟੂਣਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਉਹੀ ਜਾ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਗਲਤੀ ਕੀਤੀ ਸਰ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹਾਦਸਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਬਾਜ਼ੂ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪਕੜ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜਾ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਮਰੋੜਿਆ, ਅਤੇ ਇਹ ਦੇਖ ਲਓ ਸਰ ਮੇਰਾ ਬਾਜ਼ੂ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਬਾਜ਼ੂ ਟੁੱਟ ਗਿਆ ਸੀਗਾ ਜੀ। ਯਾਰ ਬਾਈ ਦਿਖਾਣਾ ਹੀ ਹੈ ਬਾਜ਼ੂ ਸਰ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਬਾਜ਼ੂ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਮਰਤਬਾ ਅਸੀਂ ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ ਬਾਜ਼ੂ ਕੱਚੀ ਕਰਾ ਕੇ ਲਗਵਾਈ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਮੇਰਾ ਬਾਜ਼ੂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਲੱਗਦਾ ਜਿੱਦਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਰੋੜਿਆ ਸੀ ਨਾ ਉੱਥੇ ਹੀ। ਸਹੀ ਹੈ ਜੀ ਸਰ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹਾਦਸਾ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਮੈਂ 2 ਮਹੀਨੇ ਮਤਲਬ ਕਿ ਇਤਨਾ ਮੈਂ ਡਰ ਗਿਆ ਸੀ, ਮੈਂ ਚਾਰਪਾਈ 'ਤੇ ਪਿਆ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹ ਹਾਦਸਾ ਹੋਇਆ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਕਮਰੇ ਦੇ ਕੋਲ ਗਏ ਸੀਗੇ ਜਾਂ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਬਾਬੇ ਹੋਣੀ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੋ ਜਾਦੂ ਜੂਦੂ ਕਰਦੇ ਆ? ਸਰ ਉਸੇ ਕਮਰੇ ਦੇ, ਮੈਂ ਹਜੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ, ਉਸ ਟਾਈਮ ਮਾਦਰ ਤੁਹਾਡੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਕੱਟ ਰਿਹਾ ਕਿ ਉਸ ਟਾਈਮ ਉੱਥੇ ਬੰਦਾ ਬਾਬਾ ਕੋਈ ਮੌਜੂਦ ਸੀਗਾ ਜਾਂ ਸਿਰਫ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਹ ਕੰਮ ਕੀਤਾ? ਸਰ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਹੀ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ। ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ, ਉੱਥੇ ਕੋਈ ਬਾਬਾ ਸ਼ਾਬਾ ਵਗੈਰਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬੰਦਾ? ਮੇਰਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਾਜ਼ੂ ਪਕੜਿਆ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਦਾਂ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਮਾਰਿਆ ਤੇ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦੀ ਸੀ। ਮੈਂ ਆਪਦੀ ਜਾਨ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦਾ ਸੀ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣ ਦੀ, ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦੀ ਸੀ। ਸਹੀ, ਅਕਸਰ ਸ਼ਹਿਰੀ ਵੀ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਵੀ ਇਹੀ ਮਾਮਲਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਬ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਅਟੈਕ ਕਰਤੀ ਨਾ, ਅਮੂਮਨ ਹਮ ਆਪਣੀ ਤਰਫ ਸੇ ਸ਼ੋਰ ਡਾਲਨੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਤੇ ਲੇਕਿਨ ਹਮਾਰੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਟਿਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਸਾਗਨ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਵਹੀ ਸੀਨ ਇਨਕੇ ਸਾਥ ਹੋਇਆ। ਤੇ ਪਰਵੇਜ਼ ਭਾਈ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਗਰ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਹੀਏ ਕਿ? ਨਹੀਂ ਸਰ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਰੁਕੇ ਹੋਇਆ ਵਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਉਹ ਕਾਫੀ ਡਰਾਉਣੀ ਜਗ੍ਹਾ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਕਹਾਂਗਾ ਕਿ ਬਾਈ ਆਪਣਾ ਅਹਤਿਆਤ ਨਾਲ ਜਾਓ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਕਾਫੀ ਹਾਦਸਾ ਹੋ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਸਹੀ। ਅੱਛਾ, ਆਪ ਦੋਸਤੋ ਕੋ ਇੱਕ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਬਤਾ ਦੇ ਕਿ ਇਹ ਜੋ ਕੈਮਰਾ ਪ੍ਰਵੇਜ਼ ਭਾਈ ਕੇ ਭਾਈ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪਕੜਾ ਹੋਇਆ, ਤੋ ਇੰਟਰਵਿਊ ਲੈਣ ਆਏ ਥੇ ਇਨਕਾ, ਇਨਸੇ ਸਾਰੀ ਬਾਤ ਪੁੱਛੀ ਹੈ, ਤੋ ਉਧਰ ਵੀ ਕੋਈ ਗਿਰ ਰਿਹਾ ਪਹਿਲਾਂ, ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ, ਤੋ ਔਰ ਵੀ ਭਾਈ ਹੈ, ਤੋ ਉਧਰ ਵੀ ਭਾਈ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਹੈ, ਹਮਨੇ ਕਿਹਾ ਚਲੋ ਇਨਕਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਲੈ ਲੇ, ਇਨਕੀ ਜ਼ੁਬਾਨੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਬਾਤ ਸਾਰੀ ਬਚ ਗਏ ਜੀ। उधर बैठे हुए थे बाइक पे, शायद वो नीचे गिरे। चलो कोई नहीं, चले। अच्छा, तो बाकी लोकेशन में हम चलते हैं तो दिखाते हैं। हम चाह रहे थे कि परवेज़ भाई जो है हमारे साथ जाएं और वहाँ पर जाकर हमें जो जगह है, मुकाम है जहाँ पर इनके साथ ये मामला हुआ है, हमें वो दिखाएं। लेकिन परवेज़ भाई से हट के कोई भी बंदा होगा जिसके साथ इतना ख़तरनाक मामला होगा ना, तो वो दोबारा उस जगह पर जाने से गुरेज करेगा। सही। अच्छा ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਵੀ ਕਮਰਾ ਹੈਗਾ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਇੱਥੇ? ਚਲੋ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੋਰ ਉੱਥੇ ਕੀ ਕੀ ਹੈ ਜੀ?
ਕੁਛ ਸਰ ਏਦਾਂ ਹੀ ਮਤਲਬ ਕਿ ਪੁਤਲੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਅੱਛਾ ਪੁਤਲੇ ਜਲਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜਾਦੂ ਟੂਣੇ ਵਾਲੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਸਹੀ ਤੇ ਕਾਫੀ ਭਾਰੀ ਜਗ੍ਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਕਮਰਾ ਹੈ ਕਮਰੇ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੋਰ ਕੋਈ ਕਮਰਾ ਫਿਰ ਬੜੇ ਬਰਾਮਦੇ ਨੇ ਮਤਲਬ ਉਹ ਏਦਾਂ ਖੰਡਰ ਬਣ ਚੁੱਕਿਆ ਜੰਗਲਾਤ ਬਣ ਚੁੱਕਿਆ ਦਰਖਤ ਨੇ ਉੱਥੇ ਬਹੁਤ ਕਾਫੀ ਤੇ ਡਰਾਉਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦਿਨ ਨੂੰ ਬੰਦਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਰਾਤ ਨੂੰ ਤਾਂ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਿਸ ਕਮਰੇ 'ਚ ਇਹ ਮਾਮਲਾ ਹੋਇਆ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਨਿਸ਼ਾਨਦੇਹੀ ਤਾਂ ਕਰ ਦਿਓ ਕਿ ਉਹ ਪਹਿਲੇ ਸਟਾਰਟ 'ਚ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਸਰ ਉਹ ਗੇਟ ਨੂੰ ਵੜਦਿਆਂ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਜੀ ਅੱਛਾ ਪਹਿਲੇ ਉਹ ਆਉਂਦਾ ਕਮਰਾ ਜੀ ਸਰ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮਾਮਲਾ ਹੋਇਆ ਪਹਿਲੇ ਜਾੜੀਆਂ ਨੇ ਜਾੜੀਆਂ 'ਚੋਂ ਗੁਜ਼ਰ ਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣਾ ਸਹੀ ਸਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਚਲੋ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂਦੀ ਆਪਾਂ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਉੱਥੇ ਸਹੀ ਕੀ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਚਲੋ ਠੀਕ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਤੁਹਾਡਾ ਬਾਕੀ ਆਪ ਦੋਸਤੋਂ ਸੇ ਵੀ ਅਪੀਲ ਹੈ ਯਾਰ ਜਿਨ ਦੋਸਤੋਂ ਨੇ ਵੀਡੀਓ ਕੋ ਲਾਈਕ ਨਹੀਂ ਕੀਆ ਲਾਈਕ ਕਰ ਦੇ ਔਰ ਚੈਨਲ ਕੋ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰ ਦੇ ਫਸਟ ਪਾਰਟ ਜੇ ਜੋ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਪੇ ਹੈ ਜੋ ਆਪ ਦੋਸਤ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਸੈਕਿੰਡ ਪਾਰਟ ਜੋ ਸ਼ਹਿਰੀ ਭਾਈ ਕੇ ਚੈਨਲ ਪੇ ਅਪਲੋਡ ਹੋਗਾ ਜੈਸੇ ਵੀ ਉਹ ਅਪਲੋਡ ਹੋਗਾ ਉਸਕਾ ਜੋ ਲਿੰਕ ਹੈ ਵੋ ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਡਿਸਕ੍ਰਿਪਸ਼ਨ ਮੈਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਮੈਂ ਵੋ ਮੈਂ ਕਰ ਦੂੰਗਾ ਪਿੰਨ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ ਚਲੋ ਠੀਕ ਹੈ ਸਟਾਰਟ ਠੀਕ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਜੀ ਠੀਕ ਸ਼ਹਿਰੀ ਭਾਈ ਇਹੀ ਹੈ ਵੋ ਗੇਟ ਸਾਹਮਣੇ ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਗੇਟ ਔਰ ਯਹਾਂ ਸੇ ਆ ਗਏ ਜੀ ਮੰਦਿਰ ਔਰ ਯੇ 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 ਚੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਬਾਤਾਂ ਕਰਨੇ ਕੀ ਜੈਸੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਔਰ ਮੁਸਲਸਲ ਵੋ ਦੇਖ ਵੋ ਦੇਖ ਕੇ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਆਪਕੋ ਮੂਵਮੈਂਟ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀ ਹੋਗੀ ਸਗਾ ਇਹ ਯਹਾਂ ਜੈਸੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਹੋ ਨਾ ਔਰ ਅਭੀ ਜੋ ਉਨਕੇ ਬਜ਼ੁਰਗੋਂ ਸੇ ਹਮ ਮਿਲੇ ਹੈ तो उनको उन्होंने हमें ये बताया कि आपको अगर वहाँ पर कोई चीज़ मिलती है कोई जैसे परवेज़ भाई का ये बताना था आवाज़ें आ रही है ना वाज़े तौर पे यार बात करने की आवाज़ आ रही है जैसे बहुत सारे लोग आपस में बात कर रहे हों तो परवेज़ भाई के जो बुज़ुर्ग हैं उनसे भी मुलाकात हुई है हमारी तो कैमरा पर तो नहीं वो आए उनकी गुजारिश थी कि आप मेरा ऑफ कैमरा जो है वो मुझसे बात कर लें उन्होंने हमें ये बताया कि अगर आपको कोई वहाँ पर चीज़ मिलती है आप वो हमें ला कर दें तो हम कोशिश करेंगे कि उसके थ्रू हम पता लगवाएं कि सारे मामलात क्या हैं और कौन कर रहा है तो फिर उसका जो भी हल होगा वो बुज़ुर्ग जो है वो ख़ुद यहाँ पर आकर करेंगे तो इसलिए हम कोशिश करेंगे इस लोकेशन को पूरा जो है वो एक्सप्लोर करें और देखें यहाँ पर अगर हमें कोई चीज़ ऐसी मिलती है कोई जो भी मामलात फेस करने को होते हैं वो देखते हैं लेकिन उन बुज़ुर्गों का ये भी कहना था कि जिस नौइयत के वहाँ पर मामलात हैं तो आपके लिए जाना जो है ना वो बहुत ही जो है वो ख़तरनाक है थोड़ा एहतियात कीजिएगा तो कोशिश करेंगे और एक और नई बात जो हमें पता चली है वो भी जो साथ में आके बैठे थे भाई उनका मुझे नाम नहीं पता वो भी इधर की रिहायशी हैं उन्होंने ये बताया कि वहाँ पर आपको ना जानवर जाते हुए हमने अक्सर देखे हैं कि बहुत से जानवर जो है ना हमारे गायब होते हैं और वहाँ पर ही जाते हुए देखे हमने और यहाँ पर तो किसी की जाने की हिम्मत नहीं आगे तो परवेज़ भाई का ये बताना था कि उसने जब ज़िम्मेदारा करते थे ना जब उन्होंने बताया कि मैंने अक्सर देखा यहाँ पर बुज़ुर्ग आते हैं और वो करते हैं जो भी बाबा आता है यहाँ पर आके वो इधर कुछ गया है झाड़ियों में जो है ना जी वो मूवमेंट हुई है अल्लाहु अकबर अस्तगफिरुल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह ये देख ला हौला वला कुव्वता ये ऊपर कुछ आ रही है डस्ट पार्टिकल में ये क्या है मिट्टी है जैसे यहाँ से कोई चीज़ आवाज़ ऐसी है जैसे कोई पत्थर आके गिरते हैं ना यहाँ पर भी ऐसी ही आवाज़ आई है एक इधर और उधर भी क्या देखें इधर आवाज़ आई है अच्छा मैं बता लेटेस्ट वाकया भी जान भी बता दें कि ये उन्होंने कहा जी कि कुछ हमारे जानवर जो हैं जी वो आए हैं इधर और ये मेरे ख़्याल में ये जो फजला पड़ा है यहाँ पर ये भी मेरे ख़्याल में उन्हीं जानवरों का ही है सही है परवेज़ भाई का ये बताना है ना कि उन्होंने जैसे उस भाई ने बात की ना हमारे जो जानवर गुम हुए हैं तो
वो इस जगह पर गेट तक तो आते हुए हमने देखे, उसके बाद हमें नहीं पता। तो परवेज़ भाई का ये बोलना था उस टाइम कि यार जब वो उस साइड पे है उनकी वो फसलें, वो पानी वगैरह लगाते हैं, तब उन्होंने रात के टाइम जब देखा कि वो यहाँ पर कोई बाबा आता है, आगे इलम करता है, आग जलती हुई देखी है, चिराग वगैरह का बता रहे थे, तब उन्होंने बताया कि वो जानवरों की बलि वगैरह भी देते हैं। तो ये उनका बताना है। तो मुझे ये चीज़ जो है ना यहाँ पर देख कर गंदगी, तो उनकी बात को जो है ना वो सच साबित कर रही है कि ऐसा है यहाँ पर। आपको पता है कि जानवर अक्सर जब डरता है ना तो इस तरह गंदगी भी वो करता है जी। तो ये लोकेशन है इतनी भारी, वो जैसे उनका बताना है कि भाई ये यहाँ पर बहुत ज़्यादा मामला आते हैं। कैसी आवाज़ है ये देखिए, मूवमेंट है इधर, ये यहाँ, ये देखिए ये अभी भी स्टिल मूव हो रही है झाड़ी जो है। लेकिन इधर तो कोई पत्थर की आवाज़ है, ये आवाज़ है पत्थर आ कहाँ से रहे हैं, ऊपर दरख्तों से, इन झाड़ियों के अंदर तो कोई ऐसा हमें जानवर नज़र नहीं आया। डायरेक्शन की तो कोई समझ नहीं आई किस साइड से है। आगे चलते हैं फिर। हाँ जी। अच्छा ये फुजला भी देखे ना, तो ये ऐसा लग रहा है जैसे ये कुछ घंटे पहले जो है कोई जानवर जो है वो यहाँ से गुजरा है, और आज ही की बात वो बता रहे हैं कि उन्होंने अपने जानवर जो हैं वो यहाँ जाते देखे हैं। तो पॉसिबल है कि शायद ये उन्हीं जानवरों का जो है, और उन्होंने ये भी कहा कि अगर उनके अच्छा जानवर चांद भी मिले नहीं हैं उनको। नहीं, वो कहते हैं हमें सिर्फ यहाँ पर इस हद तक आते हुए उनको देखा है दूध में, लेकिन आगे वो कहाँ जाते हमें नहीं उसका पता। ये देख, अरे भाई वो आगे कोई नज़र आ रही है बिल्डिंग, क्या हुआ? मुझे ऐसा लगा जी जैसे ना, या मेरे करीब कोई हो, और एक आवाज़ भी आई है यहाँ से इस जगह से ना, या आपके पीछे झाड़ियाँ भी हिल रही हैं। हाँ जी, ये भी देखें, मुझे नहीं पता यहाँ आसपास पास ये पत्थर पड़े हैं ना, जिस तरह उनमें मूवमेंट हो कोई ऐसे, ये जिस तरह ये पत्थर, मुझे लगता है इसकी मेरा पाउंड लग, इस तरह आवाज़ आई है ऐसे आगे को खिसकने की। यार ये तो पूरे रास्ते में ही है जी। हाँ वो देखें वहाँ पर ढेर है, एक जानवर का नहीं ये मामला लग रहा। चल भी, दूसरी बात यह है कि जानवर लाफ ऊपर, ये क्या है यार इधर, अच्छा राइट और लेफ्ट दोनों साइडों पर है, किसी एक जगह नहीं है, इधर भी और पीछे, ये देखिए ये समझ नहीं आ रही कौन है इधर, कोई है? मैं जानवी ये बात कर रहा था कि जानवर अगर जैसा आपने बोला ना कि डर की कैफियत में भी जो है वो जानवर अक्सर जो है वो इस तरह फुजला करते हैं, अगर आपने देखा हो कि जानवर जो है ना वो स्टिल होते हैं और उसके बाद जो है ना जी वो फुजला होता है और फिर एक ढेरी बनती है, यहाँ पर आप देखें जैसे जानवर जो है ना जी वो डर के मारे जो है ना चलते हुए या भागते हुए जिस तरह ना, ये यहाँ पर है, ये देखिए बात भी सही है आपकी, ये सारा ऐसे ही है। चले आगे तो देखें फिर, वो मुझे वो बिल्डिंग नज़र आ रही शायद वही वाला रूम हो जी। ये कपड़ा भी जान भी लाल रंग का पड़ा है, ये देखें सर, ये नीचे, और ये कोई लेडीज़ है, जो जादू वगैरह करते हैं उनका मामला ये होता है जी। वो कोई जिस पे करना हो अक्सर उसके,
खरी भी गोबर गिरा यार ये तो, हाँ ये गोबर है। और ये भी जान भी पता हो कि ये जिन्नात की तो गिजा है। बिल्कुल, जिस तरह ये देखे ना, वो देखे ना वो सामने आ रहे नजर, वो सामने है ना जी। ये भी बरामदा है या कमरा है जी? ये भी देखे ऐसे जैसे चलते हुए ना जी। चलो ये निशानात जो हैं ये वाले, अगर आप देखें तो आप देखिए वहाँ से शुरू हुए हैं गेट से, ठीक है, और ये हमें उस कमरे तक लेकर जा रहे हैं। कमरे का नाम लिया तो उधर ही, ये देखें यहाँ तक है ना, अगर आप गौर करें यहाँ आगे नहीं है, आगे नहीं है ना जी, नहीं यहाँ पर आके ख़त्म हो जाते हैं। कहीं उनके जानवर इधर तो नहीं है जी, कहीं मरे पड़े, अल्लाह ना करे कुछ ऐसा हुआ हो। अगर जानवर यहाँ मरे पड़े होते हैं या कुछ टाइम हो गया होता ना, स्मेल आनी थी बड़ी यहाँ से, लेकिन उस तरह की हमें कोई स्मेल नहीं आ रही, कोई आवाज़ भी नहीं आई जानवरों की अंदर वाली साइड पे तो नहीं देखें तो। है कुछ चीज नहीं, ये कुछ छोटे मोटे जानवर का तो नहीं है, कोई भैंस वगैरह का लग रहा है। हाँ जी, तो कुत्ता तो यहाँ से नजर आ जानी थी, वही मैं कह रहा हूँ कि जिस तरह ये ना करते हैं अमल जो आवाज यह तो बरामदे वाली साइड से आ रही है। जानवर है? नहीं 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 नहीं, जानवर इधर से, इधर से आई है। शेरवे आपके पीछे, यहाँ से आई है, यहाँ से। मैं ये कह रहा था शेरवे के ये जो होते हैं ना आमल, जो इस तरह के काम करते हैं काले जादू, ये अक्सर जानवर जो है उनको लेके आते हैं और उनकी बलि देते हैं ये जिन्नात को, तो वो कहते हैं कि जिन्नात इनका गोश्त खाते हैं, तो फिर ये भी हो सकता है, इसीलिए हमें कोई चीज़ भी नहीं नज़र आ रही। हो सकता है जी, इनका गांव वालों का भी कहना है। लेकिन ये जो चांदी अभी आवाज़ आई है ना इस जगह से, ठीक है, और फिर अब मुझे नहीं पता वो जो सामने नज़र आ, ये देख लें, मुझे लग रहा है जैसे वो बरामदे हैं ना जी, वो भी कुछ नज़र आ रहे हैं ना बरामदे सामने, पता नहीं अब उधर, अब तो अब इस वाली जो आवाज़ थी वो उधर से लगी है, अब ये नहीं पता ये जो है माइक वो कैच कर पा रहा है इस आवाज़ को कि नहीं, लेकिन हमें तो बिल्कुल क्लियर सुनी है। मेरा जहाँ तक जान भी अंदाज़ा है ना, मुझे लग रहा है वो उस जगह से जो है ना जी आवाज़ें आ रही हैं, जैसे उस बरामदे के बैक साइड पर कोई मखलूक हो, क्योंकि ये जानवरों की तो आवाज़ है ही नहीं जिस तरह की ये आवाज़ें आ रही हैं। कमरा पता नहीं, एक ये कमरा है और पता नहीं यहाँ पर है कोई और कमरा जी, जहाँ पर वो भाई परवेज़ के साथ हादसा हुआ है, जहाँ से हम एंटर हुए हैं डोर से, वहाँ से लेकर यहाँ तक तो सिर्फ स्टार्ट में पहला तो यही आ रहा है, वो दूसरा वो आगे वाली साइड पर है, तो शायद यहाँ पर हुआ वो परवेज़ भाई के साथ वो मामला, आगे जाके देखते हैं आगे। दो कमरे हैं, अच्छा वो मस्जिद है ना जी, मस्जिद, हाँ ये मस्जिद अच्छा, है। यहाँ पर कैसे देख रहे हैं जी, कैसे बेशर्म लोग हैं कि मस्जिद भी है और फिर इस जगह बताते हैं जी कि काला जादू किया जाता है। मुझे तो चांद भी और कोई बरामदा यहाँ पर नज़र नहीं आ रहा, एक ये कमरा है। हाँ यही है एक और, लेकिन वो कह रहे थे कि तीन चार है मेरे ख्याल से। हाँ जी,
उसके साथ तो नहीं है कोई? आवाज आ रही है, आवाज आ रही है। कमरे में चले एक बार, पति रहने की आवाज है। हाँ जी, आ रही है आवाज। इसमें यार शायद में नजर नहीं आ रहा, उधर देखे तो कोई और तो पर मैं दिखते तो ब्राइट करके जी। नहीं ऐसा तो जान भी यहाँ पर कुछ ऐसा नज़र नहीं आ रहा जी। ब्राइट तो मैंने किया है जी, फुल बरामदा ही है इस जगह एक। हाँ क्या हुआ? और रूम के अंदर कोई चीज़ है? हाँ क्या देखा यार? मुझे वासे तौर पर नौकर नजर आए हैं। अल्लाह किधर? ये सामने जो डोर है इसके ऊपर कोई पता नहीं कोई क्या चीज़, क्या यार कोई जानवर है क्या है? रिकॉर्ड किया जान भी? कैमरा था उधर? मुझे लग रहा है कैमरा, मुझे पहले यार कुछ सरसराहट सी हुई है मैंने कैमरा। ये वो सामने ये देखे यार, ये इस जगह पे यहाँ पे वो जो नज़र आ रहा है दरवाजे की दीवार जो है बिल्कुल उसके ऊपर मुझे ऐसे नौखन नज़र आए किसी चीज़ के, जैसे हाथ रखे हो ना किसी चीज़ ने इस तरह से। जानवर तो नहीं था कोई? पता जानवर यार इतनी ऊँचाई में नीचे नहीं है, तकरीबन वो दरमियान वाला जो हिस्सा वो वाजे तौर पर वो जो लाइन सी लगी हुई ना सामने उधर है कुछ। इसका वो अंदर ही होगा, अंदर ही हो सकती है जान भी चीज़ इस वक्त, वो फिर अंदर ही है क्योंकि कैमरा तो उधर ही है हमारा। ये आवाज़ आई है, आवाज़ आई है यार। ये तो किसी इंसान की आवाज़ है। क्या वो इंसानी आवाज़ में तो बात कर रहे हो ना? इस तरह से आवाज़ें आ रही हैं यार यहाँ पे। जान भी वो इंसानी आवाज़ में बात करने की कोशिश तो नहीं कर रहे हमसे? ये कौन है इधर? सामने आ सकते हो? खामोशी हो गई है। क्या टिक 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 की आवाज आ रही है जैसे कोई चीज? आवाज तो जान रही है। को बता दूं जी के उए। उए उए उए। कौवों की आवाज, आवाज आई है यार इस टाइम पे। कौवों की आवाज